રાજા વાર્તાજીમાં વાર્તા વાર્તાપ્રસંગ ચાર કે જેમાં હોરી ખેલનો પ્રસંગ આપ વર્ણવી રહ્યા છે એક બાર હોરી કે દિનહતે આસ્કરન ગોપકુવાતે જસોદાઘાટ નાઇવેકો હતે ઇતને મેં રમન રેતી મેં મુરલીશી ઠાકુરજીને બજાઈ સો મુરલીકો શબ્દ આસ્કરનને સુન્યો સુનાથી નાયવો તો ભૂલી ગયે पाचे फेरी रमन रहती गए तहाँ जाए देखे तो अलौकिक गोकुल नंदालय की लीला को दर्शन भयो सुबृषभक्त श्री ठाकुर जी के संग होरी खेलन को आई है बलदेव जी सखा गोप सहित एक और है तहाते एक गेल रावल की श्री स्वामी जी के घर की है ता दिशा श्री स्वामी जी ठाड़ी है एक गेल बलदेव जी की है सो अपने संग के शस्त्रधारी बड़े गोप लिए ठाडे है एक गेल महावन की है ता दिशा नंदराय जी जसोदा जी ठाडे है एक गेल घोख जहाँ गाय को खरीक है तहाँ की है ता दिशा श्री ठाकुर जी अपने बराबर के सखा लिए ठाडे है परस्पर होरी खेलत है या प्रकार आस्करन को लीला सहित दर्शन भयो आस्करण को ऐसा आनंद भयो जो दे दशा रही नाही उन्मत्त भय दर्शन करन लागे हृदय आनंद से उमग्यो यद हमार आस्करन ने गाई या गोकुल के चौहटे रंगराची ग्वाली पाची खेल हो ही चुके सी ठाकुर जी ब्रजभक्त सही नंदराय जी के घर पधारे तब आसकरन देखे तो वहाँ रमन रहती है और कच्छु नहीं आसकरन व्याकुल महावन दौरे जो मैं फेरी लीला देखू वहाँ गांव के लोग सब मिले तब सब लौकिक रीति देखी विचारियो लीला लीला मेरे मनोरथ सो कैसे देखोगो जब प्रभु अनुग्रह करेंगे तब दर्शन होगे जसोदा घाट तीसरे प्रहर नाइवे को आए पाछे श्री गुसाई जी के पास पधारे श्री गुसाई जी आस्करन को देखी पूछे आस्करन आज तुम प्रातःकाल दर्शन को क्यों नहीं आए सो या समय आए तब आस्करन ने श्री गुसाई जी सो सब वृत्तांत कयो आपकी कृपा ते होरी के खेल को दर्शन में पायो यह सुनिशी गुसाई जी कहे जो प्रभु तुम्हारे पर प्रसन्न हो कृपा करी दर्शन दिए है सो यहाँ नित्य विहार करत है अपने चाहे ते मिले नहीं, जब आपके मन में हो तब ही दर्शन देई क्रुन मंत्र वित्तम आपनु स्वरूप साक्षात पुरुषोत्तम प्राप्ति करावनार अनुग्रह मंत्र आप सर्वजीवों ने

શ્રી ગસાઈજીના અનુગ્રહ મંત્રથી શ્રી ઠાકોરજી કૃપા કરે અને શ્રી ઠાકોરજીની કૃપાથી જીવ શ્રી ગસાઈજીના ચરણ કમલની પ્રાર્થના કરી શકે શ્રી કૃષ્ણાનું ગૃહિતૈક પ્રાર્થનીય પદામ બોજાય નમ શ્રી વલ્લભાધી શકી જય શ્રી ગસાઈજી પારમ દયા લખી જય